And now we are starting with the cost of equity. Now see, what is cost of equity? So it is similar to cost of debt and cost of preference share. Like debenture and preference share, equity shareholders also expect some return. Equity shareholders are the owners of the company. They have given capital to the company, and company has to give some return to them. If company is not able to be returned to them, then it will directly affect the market price of the equity share. अगर इक्विटी शेयर होल्डर को कंपनी डिविडेंड नहीं दे पा रही है तो सीधी इफेक्ट मार्केट प्राइस ऑफ शेयर पे होगी. मार्केट प्राइस शेयर का कम हो जाएगा क्योंकि डिविडेंड ही नहीं मिल रहा है इस तरह के इक्विटी शेयर पे, तो लोग फिर इस तरह का इक्विटी शेयर में इन्वेस्टमेंट नहीं करेंगे. मार्केट में उसका नेगेटिव इफेक्ट जाएगा और इक्विटी शेयर की प्राइस कम हो जाएगी. तो कंपनी को अल्टीमेटली कंपनी की गुडविल पे इफेक्ट होगा, कंपनी के वैल्यू में डाउन हो जाएगा. So what company should do? Company has to also give some return to the equity shareholder. The equity shares are also not available free of cost. On that also, company has to give some return. So now we will understand how to find the cost of equity. Before that, let us understand. It may prima facie appear that equity capital does not carry any cost. इक्विटी शेयर के साथ कोई परसेंटेज नहीं होता है, तो आपको लगेगा कि इक्विटी शेयर के ऊपर कोई डिविडेंड नहीं देना है. तो अगर स्ट्रेट फॉरवर्ड देखते हैं तो इक्विटी शेयर के साथ कोई कॉस्ट होता नहीं है डिविडेंड का, बट दिस इज नॉट ट्रू. द मार्केट प्राइस इज अ फंक्शन ऑफ रिटर्न दैट इक्विटी शेयर होल्डर एक्सपेक्ट एंड गेट. इक्विटी शेयर का जो मार्केट प्राइस है दैट डिपेंड्स अपॉन return expected by the equity shareholder and the actually the return they got, that is the dividend they received. आप जितना dividend दोगे, जितना अच्छा dividend दोगे, हर साल dividend दोगे, तो इसकी positive effect market price में दिखेगी. अगर company constantly dividend दे रही है अच्छे percentage से equity shareholder को, तो market में price बढ़ेगा share का, और market में जब share की price बढ़ेगी तो इससे value of firm बढ़ता है, wealth of shareholder बढ़ती है. अगर कंपनी इक्विटी शेयर पे डिविडेंड नहीं दे पा रही है या तो कम दे रही है, तो इसकी सीधी इफेक्ट मार्केट प्राइस पे पड़ेगी. मार्केट प्राइस डाउन होने लगेगा, वैल्यू ऑफ फर्म कम होगी, वेल्थ शेयर होल्डर का कम होगा. सो इक्विटी कॉस्ट के साथ भी कॉस्ट जुड़ा हुआ है. नो डाउट परसेंटेज नहीं लिखा होता है, बट यहाँ पे भी रिटर्न तो देना पड़ता है. देयर रिटर्न इज नॉट फिक्स. इफ द कंपनी हैज ह्यूज अमाउंट ऑफ प्रॉफिट, इट विल गिव हायर रिटर्न. If company has no profit, it will not give any return on the equity shareholders. So it depends upon the availability of the profit. So यहाँ पे बताया, if the company does not meet this requirement, it will have an adverse effect on the market price also. That means if company is unable to pay regular return to the equity shareholder, it will adversely affect the market price. And also it is relatively the highest cost of capital. Due to relative higher risk, equity shareholder expect higher return. Hence, cost of capital is also high. See, the equity shareholder are the owners of the company. They are the real risk taker of the company. So, they expect higher return. So, equity cost ke saath, equity share ke saath, jo cost juda hota hai, wo higher hota hai. Debenture or preference share ke comparison mein wo cost higher hota hai. Now, in this we will learn different approaches of calculating the cost of equity. So you can see different approaches are given here. Methods of computing cost of equity. So different methods are employed. Now out of this, we will take the one or two methods, because it is not possible to take all the methods here. So one is the dividend price approach. Second is the earning price approach. Next is the realized yield approach and capital asset price model. So these are the different approaches to calculate the cost of equity. So total four approaches hai. Aapko ye yaad rakhna hai. Theory mein aapko puch sakte hai hum 2 marks mein ki what are the different approaches of calculating the cost of equity. Okay.
So first of all, we are beginning with the dividend price approach. तो चलो डिविडेंड प्राइस अप्रोच से स्टार्ट करते हैं. दिस इज ऑल्सो नोन एज डिविडेंड वैल्यूएशन मॉडल. दिस सर मॉडल, हेलो, सर वो वाला वो 4 वाला करो ना, 17 वाला, तो मैं ना स्क्रीनशॉट ले लूँ उसका। ये तो बेटा मैं पूरी स्क्रीन आज शेयर कर देता हूँ. आज मैं पूरा पीपीटी शेयर कर देता हूँ. हाँ, तो ठीक है, कोई बात नहीं। आज मैं सारा मटेरियल शेयर कर देता हूँ और आपको एक गूगल क्लासरूम का लिंक भी भेज रहा हूँ, आप उसमें जुड़ जाएगा, उसमें सारा मटेरियल दे देता हूँ. ओके सर। ओके. अच्छा, डिविडेंड प्राइस मॉडल इज ऑल्सो नोन एज डिविडेंड वैल्यूएशन मॉडल एंड इट इज बेस्ड ऑन द एजम्पशन दैट द मार्केट प्राइस ऑफ द शेयर इज द प्रेजेंट वैल्यू ऑफ इट्स फ्यूचर डिविडेंड स्ट्रीम. मतलब यहाँ पे ऐसा एजम्पशन किया है कि किसी भी इक्विटी शेयर का जो मार्केट प्राइस होगा दैट डिपेंड्स अपॉन डिविडेंड, फ्यूचर डिविडेंड विच कंपनी इज गोइंग टू पे. तो ऑन द बेसिस ऑफ डिविडेंड मार्केट प्राइस इज डिसाइडेड. सो एज पर दिस अप्रोच द कॉस्ट ऑफ इक्विटी इज द रेट विच इक्वेट्स द फ्यूचर डिविडेंड टू द करंट मार्केट प्राइस. ये हम कॉस्ट ऑफ कैपिटल में अभी जो बात कर रहे हैं उसको हम आगे टाइम वैल्यू ऑफ मनी में भी इसको कंसिडर करेंगे कि हाउ टू फाइंड द प्रेजेंट वैल्यू. प्रेजेंट वैल्यू कैसे काउंट करना है उसके लिए हमें एक नया चैप्टर देखना पड़ेगा. सो दिस अप्रोच सेज दैट व्हाट इज द कॉस्ट ऑफ इक्विटी. तो कॉस्ट ऑफ इक्विटी मीन्स दैट रेट ऑफ रिटर्न विच इक्वेट्स द फ्यूचर एक्सपेक्टेड डिविडेंड विद द करंट मार्केट प्राइस. जो आगे हम आपको बताएंगे, द कॉस्ट ऑफ इक्विटी कैपिटल इज कैलकुलेटेड बाय डिवाइडिंग द एक्सपेक्टेड डिविडेंड बाय द मार्केट प्राइस ऑफ शेयर. सो एज पर द डिविडेंड प्राइस अप्रोच, अगर आपको कॉस्ट ऑफ इक्विटी कैपिटल फाइंड करना है तो आपको डिविडेंड जो देना है, एक्सपेक्टेड जो डिविडेंड है, अभी तो हमने डिविडेंड दिया नहीं है, दिस इज द एक्सपेक्टेड डिविडेंड बाय द इक्विटी शेयर होल्डर, उसको आप मार्केट प्राइस से डिवाइड कर दो. तो इट इज सिमिलर टू कॉस्ट ऑफ इरिडीमेबल प्रेफरेंस शेयर, जिसमें भी हम ऐसा ही लेते थे, प्रेफरेंस डिविडेंड डिवाइडेड बाय पी जीरो लेते थे. यहाँ पे भी ऐसा है, पीडी की जगह पे आप ईडी लिख सकते हो, इक्विटी डिविडेंड डिवाइडेड बाय पी जीरो. पर यहाँ पे अलग अलग अप्रोचेस है. इसमें फर्स्ट पॉइंट यहाँ पे दिया हुआ है डिविडेंड प्राइस अप्रोच विद जीरो ग्रोथ इन डिविडेंड, दैट इज कॉन्स्टेंट डिविडेंड ईच ईयर. यहाँ पे हम ऐसा एज्यूम कर रहे हैं कि मान लो कंपनी एवरी ईयर कॉन्स्टेंट डिविडेंड दे रही है, जैसे कि 10%, 10%, 10%, एवरी ईयर 10%, देर इज नो ग्रोथ इन द डिविडेंड. अदरवाइज क्या होता है, कभी 10%, कभी 12%, 15%, 20%, ऐसे डिविडेंड का ग्रोथ होता है. यहाँ पे हम ऐसा एज्यूम कर रहे हैं कि कॉन्स्टेंट डिविडेंड दिया जा रहा है. एवरी ईयर द रेट ऑफ डिविडेंड इज मान लो 10%, तो 10% इज द कॉन्स्टेंट रेट. आगे जाके हम ग्रोथ वाला भी कॉन्सेप्ट पढ़ेंगे, अभी हम कॉन्स्टेंट की बात कर रहे हैं. तो इन दैट केस कॉस्ट ऑफ इक्विटी इज इक्वल टू डिविडेंड अपॉन पी जीरो, जहां पे के ई का मतलब है कॉस्ट ऑफ इक्विटी, डी जो है वो एक्सपेक्टेड डिविडेंड है फ्रॉम द इक्विटी शेयर, एंड पी जीरो इज द मार्केट प्राइस ऑफ इक्विटी. अब एक एक्सरसाइज से समझते हैं. अ कंपनी हैज इश्यूड 1000 इक्विटी शेयर्स ऑफ ₹100 ईच. कंपनी हैज बीन पेइंग डिविडेंड टू इक्विटी शेयर होल्डर एट 25% पर एनम फ्रॉम द लास्ट 3 ईयर्स एंड एक्सपेक्टेड टू मेंटेन द सेम. तो यहां पे आप देखो 25% डिविडेंड दे रही है लास्ट 3 साल से, और आने वाले सालों में भी वही रहेगा, तो ये कॉन्स्टेंट डिविडेंड है, इसलिए हम कॉन्स्टेंट की बात कर रहे हैं. द मार्केट प्राइस ऑफ द शेयर इज ₹180. मार्केट में ये शेयर ₹180 में सेल हो रहा है. हमने जब इश्यू किया तब 100 में इश्यू किया था कंपनी ने, अभी मार्केट में उसकी प्राइस 180 है. अब हमें बोला है कि फाइंड आउट द कॉस्ट ऑफ इक्विटी. तो देखो हमें पता है कि नेक्स्ट ईयर भी 25% ही मिलेगा, एक्सपेक्टेड डिविडेंड 25% ही है क्योंकि वो कॉन्स्टेंट है.
तो अगर आपको कॉस्ट ऑफ इक्विटी फाइंड करना है तो आपको एक्सपेक्टेड डिविडेंड लेना है, जो 100 के ऊपर 25% है, तो 25 रुपीज मिलने वाला है। अगर आप इस इक्विटी शेयर को खरीदते हो आज, तो आपको 180 रुपये में मिलेगा। जब कंपनी ने इश्यू किया था तब 100 रुपये में इश्यू किया था, अभी मार्केट में 180 रुपये में सेल हो रहा है। तो आप अगर 180 का इन्वेस्टमेंट करते हो तो आपको 25 रुपीज डिविडेंड मिलने वाला है, क्योंकि डिविडेंड कॉन्स्टेंट है, 3 साल से दे रही कंपनी, आने वाले सालों में भी वही देगी। तो हमारे लिए क्या होगा, हमारे लिए 100 रुपये के ऊपर 25 रुपीज नहीं मिल रहा है, हम तो 180 इन्वेस्ट करेंगे, क्योंकि आज अगर हम खरीदते हैं तो 180 में खरीदेंगे और उसके ऊपर हमें 25 रुपीज मिल रहा है। तो यहाँ पे 25 इज डिवाइडेड बाय 180, 180 इज द मार्केट प्राइस into 100। सो व्हेन यू डिवाइड दिस यू विल गेट अ 13.89। तो देखो यहाँ पे कंपनी 25% डिविडेंड दे रही है, तो ऐसे तो कॉस्ट ऑफ इक्विटी 25% हो गया कंपनी के लिए, पर हमारे लिए कितना हुआ, हमारे लिए तो हुआ, हमने तो 180 रुपीज इन्वेस्ट किया और तब जाके हमें 25 मिला, क्योंकि जब कंपनी ने इश्यू किया तब हमने नहीं खरीदा था। अगर आपने जब कंपनी ने इश्यू किया 100 रुपीज में तब खरीदा होता, तो ये फॉर्मूला में कैसा आता, 25/100 × 100, तो आपका आंसर 25% आता। पर रियलिटी में मार्केट वैल्यू के ऊपर काउंट किया गया है, क्योंकि जो भी इन्वेस्टर्स होगा वो मार्केट प्राइस से खरीदेगा, फेस वैल्यू से अब नहीं मिलेगा उसको, वो तो फर्स्ट टाइम होता है तब मिलता है। तो यहाँ पे कॉस्ट आ रहा है 13.89, कम आ रहा है। क्यों कम आ रहा है, क्योंकि प्राइस अभी 100 से 180 हो गया है, 180 के ऊपर 25 रुपीज मिल रहा है, तो 100 पे कितना मिला, दैट इज ओनली 13.89%। सो दिस इज द कॉन्स्टेंट डिविडेंड रेट विदाउट एनी ग्रोथ इन द डिविडेंड रेट, जहां पे हर साल 25% कंपनी डिविडेंड दे रही है। अब उसी डिविडेंड प्राइस अप्रोच में हम कॉन्स्टेंट ग्रोथ ले लेते हैं। कॉन्स्टेंट ग्रोथ क्या होता है कि एवरी ईयर मान लो जो डिविडेंड कंपनी दे रही है उसमें मान लो 10% से ग्रोथ कर रही है, जैसे कि इस साल 10% दिया, उसका 10%, 10 का 10% होगा 1, नेक्स्ट ईयर 11% देगी, फिर 12%, 13%, 14%। एवरी ईयर मान लो कंपनी 10-10% से डिविडेंड बढ़ा रही है। इसके पहले वाले अप्रोच में क्या था, एवरी ईयर कंपनी इज गिविंग ओनली 10%, 10%, 10%, कोई ग्रोथ नहीं था। अब कंपनी मान लो एवरी ईयर ग्रोथ कर रही है डिविडेंड में, पहले साल 10%, फिर 11%, फिर 12%, फिर 13%, 14%। तो एवरी ईयर एक कांस्टेंट रेट से मान लो डिविडेंड ग्रो होने वाला है, तो फॉर्मूला क्या बनेगी, तो आपकी फॉर्मूला तो वही रहेगी, जिसमें खाली एक चीज ऐड हो जाएगी, प्लस जी। जी क्या है, तो जो कांस्टेंट ग्रोथ होने वाला है डिविडेंड में वो है, तो D1/P0+G। अच्छा, D1 कैसे निकलेगा, तो लास्ट ईयर जो आपको डिविडेंड मिला है उसमें जो ग्रोथ होगा वो, जैसे कि लास्ट ईयर आपको 10% मिला, उसमें 10% ऐड कर दो तो 11%। इस तरीके से D1 काउंट होगा, P0 तो आपका मार्केट प्राइस होगा और जी आपका कॉन्स्टेंट ग्रोथ रेट। तो आने वाले सालों में भी डिविडेंड ग्रो करेगा एक कॉन्स्टेंट रेट से, तो ये वाली फॉर्मूला बनेगी। अच्छा, अगर इसमें फ्लोटेशन कॉस्ट आ जाता है तो नीचे फॉर्मूला दिया है, फ्लोटेशन कॉस्ट हमें माइनस करना होता है, अभी थोड़ी देर पहले ही मैंने आपको बताया था। तो P1-F जो फ्लोटेशन कॉस्ट है, अगर दिया है तो लेना है, अदरवाइज ऊपर वाली फॉर्मूला ही रहेगी। एक एक्सरसाइज से समझते हैं तो ज्यादा आइडिया आएगा आपको। देखो इस क्वेश्चन में क्या बोला है, अ कंपनी हैज पेड डिविडेंड ऑफ ₹1 per share ऑन द फेस वैल्यू ऑफ 10 इज, 10 रुपए के इक्विटी शेयर के ऊपर 1 रुपया डिविडेंड दिया है कंपनी ने, एंड इट इज एक्सपेक्टेड टू ग्रो एट 10% नेक्स्ट ईयर, और नेक्स्ट ईयर 10% से ये डिविडेंड बढ़ने का चांसेस है, 1 रुपए का 10% होगा 10 पैसा। अगर आप 1 रुपए का 10% निकालोगे तो 10 पैसा आएगा, तो इस साल 1 रुपया मिला है, नेक्स्ट ईयर हमें मिलेगा 1.10। कैलकुलेट द कॉस्ट ऑफ इक्विटी इफ द मार्केट प्राइस इज 55।
तो यहां पे ग्रोथ हो रहा है 10% से। इसके पहले वाले अप्रोच में ग्रोथ नहीं था, तो यहां पे हम कैसे निकालेंगे के इज इक्वल टू डी वन अपन पी जीरो प्लस जी। तो अब देखो आपका डिविडेंड 1 रुपीज तो आपको मिलता ही था, उसमें 1% सॉरी 10% से ग्रोथ होगा, तो 1 प्लस 0.1 एक का 10% होगा 0.1, तो ये हो जाएगा 1.1। मार्केट प्राइस होगा 55, इसको प्लस करना है प्लस ग्रोथ रेट दैट इज 0.1। एवरीथिंग यू हैव टू काउंट ऑन 1 रुपीज, 10% ऑफ 1। अगर आप इसको सॉल्व करते हो तो आपको आंसर मिलेगा 12%। तो ये क्या हुआ कि नेक्स्ट ईयर जो है अगर कंपनी 10% से डिविडेंड बढ़ाने वाली है तो आपका कॉस्ट ऑफ इक्विटी आएगा 12%। तो इस अप्रोच में हमने ग्रोथ को लिया है। इसके आगे वाला अप्रोच में आपको बता दूं, इसके आगे वाले अप्रोच में हमने ग्रोथ नहीं लिया था, तो यहाँ पे जी नहीं था, इसलिए डायरेक्टली हमने इसको काउंट किया था। जबकि अभी जो अप्रोच आप देख रहे हो जिसमें हमने एज्यूम किया है कांस्टेंट ग्रोथ, तो कांस्टेंट ग्रोथ होने की वजह से क्या होगा, करंट डिविडेंड में ग्रोथ आपको ऐड कर देना है, इसलिए आपकी फॉर्मूला बन जाएगी डी वन अपॉन पी जीरो प्लस जी। तो फॉर्मूला में आप देख सकते हो डी वन कैसे निकालना है, तो डी जीरो मतलब लास्ट ईयर का डिविडेंड, उसमें ग्रोथ 1 प्लस जी। तो क्वेश्चन में हमने वही तो किया, लास्ट ईयर का डिविडेंड 1 रुपीज था हमारा, उसमें 10% ग्रोथ करना है, तो 1 प्लस जी, 1 प्लस 1 का 10%, तो 0.1। इन दोनों को मल्टीप्लाई करोगे और डिवाइडेड बाय 55 करना है प्लस 0.1, क्योंकि फॉर्मूला में प्लस जी भी है, तो आपकी आंसर आएगा 12%, दैट इज द कॉस्ट ऑफ इक्विटी। अब इसमें कोई डाउट हो तो आप मुझे पूछ सकते हो।